एसी वाले कमरे में बैठ के तुम अगर लालटेन वाले बच्चे से लड़ने की कोशिश करोगे, तुम्हें जमीन में गाड़ देगा वो बच्चा एनी डे, बिकॉज ही इज डेप्राइव्ड। उसकी लड़ाई तुमसे है ही नहीं, उसकी लड़ाई हालात से है भाई, उसकी लड़ाई पूरी कुदरत से है, कुदरत के नियमों से है। वो तुमको देखेगा भी नहीं, तुम्हें भाव भी नहीं देगा, है ना। तुम्हारे चीथड़े उड़ा देगा वो कंपटीशन में एनी डे। तो भ्रम में मत रहना कि मैं डेली काम कर ले रहा हूँ और कभी कभी मेरा बैकलॉग हो जाता है तो मैं बहुत बुद्धिमान हूँ और मैं किसी को, तुम्हारे होश उड़ जाएंगे भाई। उस बच्चे को पढ़ता हुआ देखोगे ना, गर्मी में पसीने टपकते हुए पसीने के साथ पढ़ता है वो बच्चा, वो तुमसे नहीं लेगा, है ना। तो अपने आप को थोड़ा मजबूत बनाओ और उस पर काम करो। और मजबूत बनाने का मतलब ये नहीं कि बॉडी बिल्डर बन गए, मानसिक तौर पे मजबूत बनाओ अगर यहाँ पे घुस रहे हो तो, ठीक है।